दोस्तों यहाँ पर बात करने वाले हैं जो यहाँ पर नेक्स्ट मैच होने वाला है वुमेन्स बिग बैश लीग का 10वां मुकाबला जो कि खेला जाएगा बर्नी में। और ये मैच होने वाला है, एक रीमैच है होबार्ट हरिकेन वर्सेस मेलबोर्न स्टार्स के बीच में। ये रीमैच इसलिए बिकॉज इसके पहले एक और मैच हुआ था जिसको यहाँ पर आपने देखा मेलबोर्न स्टार्स ने चेस करके विन करा। और ये एक फिर से मुकाबला है, सेम पिच है, सेम प्लेयर्स है, सेम स्क्वाड है। तो आप कोशिश करिएगा कि एक ऐसी टीम बनाए जिस टीम को लास्ट मैच में सफलता मिली, यानी कि मेलबोर्न की टीम यहाँ पर अच्छी साबित हुई थी और उसके कुछ प्लेयर्स थे, इंपॉर्टेंट की प्लेयर्स थे, उनको ना छोड़े बिकॉज पिच भी सेम है, प्लेयर्स भी सेम है। और अभी हाल ही का मैच हुआ था तो ज़्यादा चेंज इनकी परफॉर्मेंस में आएगा नहीं। तो एक बार आप अगर रिजल्ट देखो पुराने मैच का, अगर आप ड्रीम टीम देखो, ड्रीम टीम यहाँ पर दिखाते हैं ड्रीम 11 पे, तो लगभग आप एक ऐसी टीम फंसा सकते हो। ये टीम आपको बहुत हेल्प करेगी कुछ बड़ा विन करने के लिए, बिकॉज आपको पता है सेम पिच है, प्लेयर भी सेम है, तो परफॉर्मेंस भी लगभग सेम इनका हो सकता है। हालांकि 100% तो सेम नहीं होगा, बट कुछ ना कुछ यहाँ पर सिमिलरिटी मिलेगी। यानी कि जिन बॉलर्स को यहाँ पर हेल्प मिली थी हो सकता है फिर से यहाँ पर हेल्प मिल जाए, जिन बैट्समैन को यहाँ पर हेल्प मिली थी हो सकता है फिर से यहाँ पर हेल्प मिल जाए। बट ऐसा 100% पॉसिबल नहीं है, बट कुछ हद तक आपको यहाँ पर फायदा मिल सकता है इस मैच को। इस मैच में आप देख सकते हो, इस मैच में हमने जो टीम लगाई थी उसका परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रहा था। आप देख सकते हो हमारी जो रैंक थी वो 16,000 के आसपास थी। और ये जो टीम थी ये थोड़ी सी रिस्की टीम थी, मैंने आपको यहाँ पर सजेशन भी दिया था इस टीम के बारे में। हालांकि आप देख सकते हो हमारे जो कैप्टन है उनका यहाँ पर खाता भी नहीं खोल पाया, स्मृति मंदाना 0 पे आउट हो गई थी। उसके बाद भी हमारी रैंक 16,000 के आसपास आई। और अगर हमारी कैप्टन थोड़ी सी चेंज होती या फिर ये बस प्लेयर यहाँ पर कोई और होता, बट ये लक होता है, स्मृति मंदाना छोड़ने वाली प्लेयर नहीं है। बट अगर आप ग्रैंड लीग की विनिंग टीम देखो तो उसमें देख सकते हो आप स्मृति मंदाना हैं बट कैप्टन नहीं है। ठीक है, तो मंदाना तो इन्होंने भी ली है बट एज अ कैप्टन नहीं लिए। तो स्कोप बहुत है गाइज, अगर आप थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट करते हो, अगर आपके कैप्टन वाइस कैप्टन सही पड़ जाते तो आप ग्रैंड लीग तक विन कर सकते हो। आप देख सकते हो जो हमारे बॉलर्स थे वही इनके बॉलर्स हैं, जो हमारे बैट्समैन थे वही इनके बैट्समैन है। थोड़ा सा इनका विकेट कीपर में चेंज हुआ है और इसके अलावा थोड़ा बहुत यहाँ पर इनके ऑलराउंडर्स में चेंज हुआ है। और बाकी हमारी कुछ अप्रोच होती है, जैसे कि मैं आपको हर बार 3 टीम से देता हूँ, तो कोशिश करता हूँ मैं जो सबसे रिस्की टीम हो उसके साथ खेलूँ, बिकॉज उसमें ही सबसे ज़्यादा विन करने का चांस होता है। हालांकि और भी टीमें होती है वो भी अच्छा खासा विन करती है। एक टीम में मैंने आपको हेली मैथ्यूज वाइस कैप्टन बनवाई थी, तो वो टीम मैंने आपको बोला था स्पेशली जो थी वो स्मॉल लीग के लिए थी। तो स्मॉल लीग की अप्रोच अलग होती है, ग्रैंड लीग थोड़ी सी अलग होती है। तो कोशिश करिए कि आप डिफरेंट डिफरेंट अप्रोच ट्राई करें, आप जरूर यहाँ पर कुछ बड़ा विन करेंगे। इस मैच के लिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि इस मैच में आप जो मैंने यहाँ पर आपको टीम दिखा रहा हूँ, कुछ मैंने अपने हिसाब से टीम बनाई है, कुछ आप कोशिश करिएगा जो लास्ट मैच की टीम थी वही आप कॉपी करें, बिकॉज सेम पिच है, सेम स्क्वाड है, सेम प्लेयर्स हैं और फॉर्म भी लगभग सेम ही रहने वाला है। बिकॉज अभी अभी मैच हुआ था तो एक्सपेक्टेड है कि जिन बॉलर्स को वहाँ पर हेल्प मिली और जिन बैट्समैन को वहाँ पर हेल्प मिली फिर से वैसा कुछ देखने को मिल सकता है। ज़्यादा इस मैच बताने को कुछ है नहीं, बट मैं आपको फिर से एक बार प्रीव्यू दिखा दे रहा हूँ, यानी कि कौन से वो प्लेयर्स हैं जिनके चांसेस इस मैच में कुछ बड़ा करने की, किनके पास ज़्यादा मौके हैं बॉलिंग करने के, बैटिंग करने के दोनों, और बैटिंग पोजीशन के हिसाब से किसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा है, तो वो सब यहाँ पर हम देखने वाले हैं। सो हाय दोस्तों, दिस इज शोम एंड यू आर वाचिंग ड्रीम 11 प्लेइंग 11, वन ऑफ द बेस्ट यूट्यूब चैनल्स फॉर फैंटेसी क्रिकेट। तो गाइस लास्ट मैच आपने देखा मेलबोर्न की टीम ने यहाँ पर विन कर लिया था। स्क्वाड इनका सेम ही है, इस पूरे वीकेंड के लिए इनका स्क्वाड यही है और प्लेइंग 11 भी एक्सपेक्टेड है कि यही रहने वाली। हालांकि इनकी 2 प्लेयर्स है जिनको यहाँ पर चांस मिल सकता है, जिसमें यहाँ पर आती है एक एडी डोनाल्ड और दूसरी आती है निकोल फेल्टम। और आप यहाँ पर स्क्वाड भी देख सकते हो, 13 प्लेयर का स्क्वाड है। इसी में से यहाँ पर 11 प्लेयर खेलेंगे। बहुत से बहुत चेंज यही होगा कि फेल्टम को वापस ला सकते हैं या फिर टीम में एली डोनाल्ड की वापसी कर सकते हैं। पहला मैच होगा इनका अगर ये खेलती हैं तो। बाकी एक्सपेक्टेड है कि कोई चेंज नहीं होगा बिकॉज मेलबोर्न की टीम अपना लास्ट मैच विन करके आई है और सेम अनचेंज ही रहना चाहेगी। यहाँ पर होबार्ट की टीम थोड़ा बहुत चाहे तो चेंज कर सकती है, बट इनको भी कोई ज़रूरत नहीं है, इनका परफॉर्मेंस भी ठीक था। बट मंदाना यहाँ पर बस थोड़ी सी जल्दी आउट हो गई और फजा करली भी यहाँ पर जल्दी आउट हो गई। तो एरन और स्मृति ये 2 प्लेयर्स जल्दी आउट हो गए, जिसकी वजह से यहाँ पर होबार्ट्स को हारना पड़ा। बट ये प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके स्मृति मंदाना इंटरनेशनल लेवल की प्लेयर है, आपको पता है इनके T20 के रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं, इसलिए मैंने इनको कैप्टन भी बनाया था। और अगर ये चल जाती तो हम और भी अच्छा विन करते। एक्सपेक्टेड है इस मैच को कुछ बड़ा करेंगे। इसके अलावा एरन की बात करें तो एरन यहाँ पर आपको बता दूँ लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग भी कराई 2 ओवर, तो एक्सपेक्टेड है कि फिर से यहाँ पर बॉलिंग कराएंगी और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाती है बिकॉज टीम के लिए ओपन भी कर रही हो, बॉलिंग भी कर रही है, तो फिर इनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर ग्रैंड लीग के आपके लिए हो नहीं सकता कोई, बिकॉज जो प्लेयर ओपन करता है वो बॉलिंग भी करता है, वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है ग्रैंड लीग में। हेली मैथ्यूज भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, हेथर नाइट भी इंपॉर्टेंट है। हेली मैथ्यूज भी चाहे तो यहाँ पर ओपन कर सकती है, फर्स्ट डाउन यहाँ पर एरन आ सकती है। लास्ट मैच में आपने देखा रेडमैन भी बहुत नीचे बैटिंग करने है और शाशा मोलोनी की तो बैटिंग तक नहीं आ पाई। वेरोनिका पाई को आप देख रहे हो सबसे पहले बैटिंग करने आती सारे बॉलर्स में, तो इनके पास थोड़ा बहुत चांस होता है बैटिंग करने का। इसके अलावा बॉलिंग में भी ये अपने 3 से 4 ओवर पूरे कराते हैं, तो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है, यहाँ पर और कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो आपको बता देता हूँ। स्मृति मंदाना को छोड़ना मत बिकॉज बहुत इंपॉर्टेंट है और एक मैच में फेल हो गई बट इनकी रिकॉर्ड बहुत अच्छे रहे, इसलिए इनको मैं फिर से कैप्टन बनाऊंगा। हेड टू हेड में भी वाइस कैप्टन या कैप्टन आप चाहो तो इनको रख सकते हो, टीम में तो एटलीस्ट रख लेना, टीम से मत निकालना। बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, गेम चेंजर है। हेली मैथ्यूज भी गेम चेंजर है। और यहाँ पर आप फजैकरी की बात करो तो इन्होंने भी लास्ट मैच में बॉलिंग कराकर अपनी इंपॉर्टेंस को और बढ़ा लिया, तो ये भी इंपॉर्टेंट है हेथर नाइट तक। ये 4 की प्लेयर हैं यहाँ पर होबार्ट्स की टीम के। अगर आप बात करो बैटिंग सेक्शन और बॉलिंग भी यहाँ पर ये कर लेते हैं। इसके अलावा इनके अगर आप
बॉलर्स की बात करो तो वेरोनिका पाइक सबसे इंपॉर्टेंट मैं बोलूँगा, और उसके बाद आप चाहो तो फिर किसी और प्लेयर को भी टीम में रख सकते हो। तो ये मेरे हिसाब से रहने वाली होबर्ट्स की प्लेइंग 11 और कुछ की प्लेयर्स मैंने आपसे बात करी। अब बात करते हैं यहाँ पर मेलबोर्न स्टार्स की टीम की। तो आपने देखा फर्स्ट मैच में यहाँ पर 102 की पारी लीजी ली ने खेली, फिर जल्दी आउट हो गई। नेक्स्ट जो मैच था वो सिंगल डिजिट में, यहाँ पर जो पिछला ही मैच था उसमें जल्दी आउट हो गई, बट एक्सपेक्टेड इस मैच में कुछ बड़ा कर सकती है, जरूरी नहीं है फिर से आउट हो जाए, और कभी कभी प्लेयर से गलती हो जाती है, जैसे मंदाना से हो गई। यहाँ पर लीजिली फिर से ओपन करेंगे एंजेला रैकिस के साथ, और यहाँ पर कुछ बड़ा स्कोर कर सकती है। तो हो सकता है ऑसबॉर्न तक बैटिंग ना पाए या फिर डुप्रेस तक बैटिंग ना पाए, और आती भी है तो शायद उतनी बैटिंग इनकी ना पाए, बिकॉज यहाँ पर मैक्सिमम ओवर्स लेजिली खेल सकती हैं। और एलेना किंग को भी इन्होंने लास्ट मैच में प्रमोट किया, ये भी एक अच्छी हिटर है इसलिए इनको प्रमोट करा, खास करके ये एक बॉलर है बट यहाँ पर अच्छी हिटिंग कर लेती है, इसलिए इनको यहाँ पर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने भेजिएगा। केटी मैक आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। ऑसबॉर्न लास्ट मैच की यहाँ पर मैन ऑफ द मैच थी। मैग्नन डुप्रेस है, जॉर्जिया एल्वेस है, एनाबेल है, यहाँ पर ब्लोस है, फिर होली फर्लिंग और निकोला हैंकॉक। यहाँ पर आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो उसमें यहाँ पर लीजी ली आती हैं। उसके बाद यहाँ पर अलाना किंग भी इंपॉर्टेंट हो गई, बिकॉज ये टॉप ऑर्डर बैटिंग भी कर लेती है। ऑसबॉर्न इंपॉर्टेंट है, डुप्रेस की बैटिंग बहुत नीचे आ रही है इसलिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ग्रैंड लीग की टीम में आपके लिए ठीक रह सकती है। और जॉर्जिया एल्वेस भी बहुत नीचे बैटिंग करने आ रही है, 3 से 4 ओवर पूरी करती हैं, बट इंपॉर्टेंस वही कम हो जाती है अगर नीचे बैटिंग करने प्लेयर आता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लीजी ली रहेंगी, अलाना किंग रहेंगी, केटी मैक, ऑसबॉर्न रहेंगी। बॉलिंग में बात करूँ तो बॉलिंग में यहाँ पर एनाबेल ने बहुत शानदार बॉलिंग करी लास्ट मैच में, और हैंकॉक का परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रहा। तो ये आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले। तो ये हो गई प्लेइंग 11। इसको मैं एज इट इज़ वेबसाइट पर अपलोड कर दूंगा, यानी कि जो आप यहाँ पर देख रहे हो बॉलर्स के स्टाइल वगैरह में लिखता हूँ, कौन सा बॉलर राइट आर्म फास्ट मीडियम है, कौन सा लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है, या फिर कौन सा यहाँ पर स्पिनर है, लेग ब्रेक बॉलर, ऑफ ब्रेक बॉलर है, वो सब यहाँ पर मैं आपके लिए लिख के रखता हूँ। इसको मैं वेबसाइट पर अपलोड कर देता हूँ ताकि आप एक बार इसको देख लो, टीम बनाने से पहले आपको कुछ ना कुछ हेल्प यहाँ पर हो जाया करेगी। तो गाइस अब बात करते हैं ड्रीम 11 की टीम को, देखते हैं अपनी क्या बेस्ट टीम यहाँ पर हम बना सकते हैं। तो गाइज आपके लिए मैंने यहाँ पर 3 टीमें बनाई हुई हैं। प्लेयर्स की इंपॉर्टेंस बैटिंग पोजीशन को देखकर थोड़ा बहुत टीम में बदलाव किया है। ग्रैंड लीग की एज इट इज टीम नहीं बनाई, यानी कि जो टीम लास्ट मैच में सबसे बेस्ट थी उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर थोड़ी उससे अप्रोच ली है, बट 100% उसी को कॉपी नहीं करा है। तो कोशिश करना आप भी उससे अप्रोच लो और उसको 100% कॉपी ना करो, अपना दिमाग जरूर यूज़ करना। यहाँ पर प्रीव्यू अगर आप टीम 1 का देखो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैप्टन मंदाना को रखा है। मंदाना बहुत शानदार प्लेयर, लास्ट मैच में 0 आउट हो गए, इसलिए बहुत कम लोग इनको हो सकता है ग्रैंड लीग में आजमाए या फिर स्मॉल लीग में आजमाए। इनको टीम में आप जरूर रखना, भले आप कैप्टन वाइस कैप्टन रखो चाहे ना रखो, बट इंपॉर्टेंट प्लेयर है। मैंने आपको बता दी इनका बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपको पता है इंडियन टीम की लीडिंग बैट्समैन है, तो इसलिए इनको मैंने कैप्टन रखा है। वाइस कैप्टन मैथ्यूज यहाँ पर 2 से 4 ओवर तक बॉलिंग भी करती है, इसके अलावा फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगी। तो मैथ्यूज को तो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन हर टीम में रखना ही रखना है। और उसके अलावा फिर यहाँ पर आप ग्रैंड लीग अगर खेल रहे हो तो एरन को भी आप ट्राई कर सकते हो। एरन जो कि एक ऑलराउंडर, आप देख सकते हो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने भी आती है और इसके अलावा बॉलिंग में भी 2 से 3 ओवर तक कर लेती है, तो ये भी आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छी चॉइस बन सकती है। तो ये सारी टीमें मैंने ग्रैंड लीग के लिए बनाई है। इन्हीं में से आपको खेलनी है स्मॉल लीग। जब आप स्मॉल लीग खेलोगे तो आप कोशिश करिएगा कि ऐसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओ जो ऑलराउंडर से एबिलिटी रखता हो, यानी कि जो बैटिंग भी कर ले, जो बॉलिंग भी कर ले। तो उसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन जो निकल के आते हैं यार देखो, वो है हेली मैथ्यूज का। हेली मैथ्यूज या तो ओपन करती है या तो फर्स्ट डाउन आती है, तो ये आपके लिए श्योर शॉट है कि कुछ ना कुछ रन तो लगाएगी। बहुत शानदार बल्लेबाज है, विंडीज के प्लेयर्स को आप जानते हो, और इसके अलावा अगर बॉलिंग करती है तो फिर वो आपके लिए बोनस पॉइंट हो जाता है। तो ये आपके लिए एज अ कैप्टन सबसे बेस्ट रहने वाली है हेली मैथ्यूज। वाइस कैप्टन की बात करो तो देखो हेथर नाइट को भी आप चाहो तो रख सकते हो। लास्ट में जो बहुत शानदार पारी खेली, बॉलिंग में थोड़ा सा यहाँ पर पिटाई इनकी हुई थी, तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। 2 ओवर उन्होंने कराए थे बट उसमें अनइकोनॉमिकल साबित हुई, बट बैटिंग बहुत शानदार की थी, तो आप चाहो तो इनको वाइस कैप्टन रख सकते हो। मंदाना यहाँ पर प्योर बैट्समैन है, आप इनको भी चाहो तो रख सकते हो, बट इनके साथ थोड़ा सा रिस्क रहता है। रिस्क यही रहता है कि यार देखो जल्दी भी आउट हो सकते हैं, जैसे कि लास्ट मैच में हुआ, और हो सकता है इस मैच में 50-60 भी लगा दे। ठीक है, तो ये चीज़ें होती जो मुझे आपको बतानी होती। लीजिली की बात करें तो विकेट कीपर भी है प्लस अच्छी बैट्समैन भी है, और पहले मैच में 102 लगाया, उसके बाद सिंगल डिजिट में इनके रन थे। एक्सपेक्टेड इसमें जो कुछ बड़ा करेंगी तो ये आपके लिए कुछ 4 ऑप्शन बहुत अच्छे हो जाते हैं। इसके अलावा एरन की बात करें तो ये भी एक बेहतरीन ऑप्शन है जो कि 2 से 3 ओवर तक बॉलिंग करती हैं, और इसके अलावा बैटिंग में भी टॉप ऑर्डर में कर रही है बैटिंग, है ना। ऑसबॉर्न की बात करें तो देखो बैटिंग में कुछ खास करेंगी नहीं करेंगी इस मैच में, वो मैं आपको नहीं बोल सकता, बिकॉज आपको पता है इनकी बैटिंग तभी आएगी जब लीजीली वगैरह जल्दी आउट हो जाएंगी। लीजीली हर मैच में जल्दी आउट नहीं होंगी, ठीक है, तो इसलिए लीजीली की इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, और ऑसबॉर्न की उतनी इंपॉर्टेंस नहीं है जितनी लास्ट मैच में थी। लास्ट मैच में लीजीली की जल्दी आउट होने की वजह से यहाँ पर ऑसबॉर्न की बैटिंग आ गई, और उसमें इन्होंने बहुत शानदार परफॉर्म किया, और प्लस इन्होंने बॉलिंग में भी अच्छा किया, ठीक है, तो उसको मिला के इनके पॉइंट सबसे ज़्यादा हो गए थे। तो इसलिए आप चाहो तो इनको टीम में रख लो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस तो नहीं बोलूँगा, बट हाँ आप टीम में रख सकते हो। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग में आप ऐसे ट्राई कर लेना कि आपको अगर लीजीली जल्दी आउट हो जाती है तो आप यहाँ पर कोशिश करना कोई और प्लेयर ले लो, बट वो प्लेयर लेना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, बिकॉज आपको मैंने अभी दिखाया जो इनकी विकेट कीपर है, जो ये टीम आप देख रहे हो होबर्ट्स की टीम की विकेट कीपर है, उन्होंने खुद को डी प्रमोट किया, यानी कि उनकी कैप्टन ने उनकी जो विकेट कीपर थी उनको यहाँ पर डी प्रमोट किया, बहुत नीचे बैटिंग करने भेजा, और आपने देखा लास्ट में उनकी बैटिंग बहुत कम आ पाई और जल्दी आउट भी हो गई, ठीक है। तो नेचुरल बैटिंग पोजीशन को उनको हिंडर किया गया, तो लीजिली ही आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये टीम मेरे हिसाब से बेस्ट होती है। यहाँ पर ऑप्शन अगर आप देखो, 1 सेकेंड,
तो गाइस यहाँ पर ऑप्शन अगर आप देखो तो विकेट कीपिंग सेक्शन में 2 ऑप्शन अवेलेबल हैं। जॉर्जिया को लास्ट में से बहुत नीचे भेजा है, इसलिए लीजिली आपके लिए बेटर ऑप्शन है। 100 भी लगा चुकी है अभी इसी फॉर्मेट में। बैटिंग में बात करते तो स्मृति मंदाना, हेतन नाइट यहाँ पर सबसे फेवरेट रहने वाले। डुप्रेस बहुत नीचे बैटिंग करने आ रही है, तो हमेशा इनकी बैटिंग आए वो कोई उसका भरोसा नहीं है। तो यहाँ से मैंने एंजेलो रकीस को लिया बिकॉज मेरे पास क्रेडिट भी कम थे और ये ठीक ठाक प्लेयर मुझे लग रही थी, टॉप ऑर्डर बैटिंग भी करते हैं, तो ये आपके लिए बेटर हो सकती है। यहाँ से आप लेना चाहो तो कॉर्नी हॉल को ले सकते हो। केटी मैक एक बहुत अच्छी ऑप्शन है, अगर क्रेडिट आप मेंटेन करते हो तो केटी मैक ठीक ठाक बैटिंग पोजीशन पे आ रही है, तो आप इनको टीम में रख सकते हो। ये कोई 3-4 ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। ऑलराउंडर सेक्शन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें मैंने यहाँ पर हेली मैथ्यूज को लिया। सबसे पहली चॉइस आपकी हेली मैथ्यूज होनी चाहिए। दूसरी चॉइस एरन होनी चाहिए। एरन इसलिए होनी चाहिए बिकॉज टॉप ऑर्डर में ओपन कर रही है मंदाना के साथ, और इसके अलावा बॉलिंग में भी 2 ओवर कर रही है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ऑसबॉर्न, ठीक है। तो सबसे पहली हेली मैथ्यूज, फिर एरन और फिर ऑसबॉर्न, और इसके बाद साशा मोलोनी ने लास्ट मैच में खुद को डी प्रमोट किया। जॉर्जिया एल्विस को बहुत नीचे बैटिंग करने भेजा जा रहा है, तो एज अ बॉलर ही आप मानो खेल रही हैं, और ये 2 बॉलर यहाँ पर बहुत अच्छी है बट बैटिंग में कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रही, तो ये आप इनको कंसिडर कर सकते हो ग्रैंड लीग में खास करके। बाकी स्मॉल लीग में ये 3 ऑप्शन बेस्ट है। अब बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में। तो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर वेरोनिका पाइक सबसे बेस्ट ऑप्शन, 3 से 4 ओवर पूरे करती है। लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली बट एक मिडिन ओवर इन्होंने कराया, और इसके अलावा बैटिंग में भी कुछ कंट्रीब्यूट ये कर सकती है। इनकी बैटिंग आ जाती है, सारे बॉलर्स में सबसे पहले बैटिंग करने आती है। ब्रूक हैपबर्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा बात करें तो अलाना किंग को मैंने लिया है, जिनको टॉप ऑर्डर में प्रमोट किया गया, एक अच्छी बॉलर भी है, और निकोला हैंकॉक को टीम में रखा है। यहाँ से अगर आप किसी प्लेयर को लेना चाहो तो फर्लिंग को ले सकते हो, और इसके अलावा तो फिर यहाँ से कोई इतने अच्छे ऑप्शन यहाँ पर है नहीं। तो यही मुझे बताना था, ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन जो हो सकते थे वो मैंने यहाँ पर क्रिएट कर दिया, ठीक है। तो यही मेरे हिसाब से बेस्ट टीम हो सकती है, और कुछ डिफरेंट ट्राई करना है तो यहाँ पर देखो बैट्समैन में ट्राई कर सकते हो, जैसे डुप्रीज को आप ले सकते हो। मंदाना को छोड़ना मत, मैं यही बोलूँगा। हेतन नाइट की बात करें तो एक अच्छी ऑलराउंडर, उनको भी आप नहीं छोड़ सकते हो। तो ये दो यहाँ पर फिक्स हो जाती हैं। फिर आप देख लो, रकीस की जगह आप चाहो तो किसी और को, डफारा वगैरह को ले सकते हो, बट डफारा के चांसेस भी कोई 100% तो है नहीं, तो एंजेला रकीस आपके लिए बेटर ऑप्शन होती है, जो टॉप ऑर्डर बैटिंग भी करने आएंगी और कम क्रेडिट में अवेलेबल है, ठीक है। तो ये हमारी टीम कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पर सेव करता हूँ टीम को। तीनों टीमों की प्रीव्यू आप एक बार देख लो। अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो वीडियो को पॉज करके आप सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लो सारी टीमों के, और फिर बात करते हैं यहाँ पर हम कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइसेस के। तो जो बेस्ट चॉइस है वो टीम 2 है। टीम 2 में कैप्टन हेली मैथ्यूज, वाइस कैप्टन एरन है। आप चाहो तो वाइस कैप्टन मंदाना को भी रख सकते हो। वाइस कैप्टन की बहुत चॉइसेस है। एरन ऑसबॉर्न भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन है, जो अपने 3 से 4 ओवर पूरे करती है, बैटिंग में भी कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करती है, तो इन सबको आप वाइस कैप्टन रख सकते हो। बट कैप्टन की चॉइस हेली मैथ्यूज ही रखना, बिकॉज मैथ्यूज फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आएंगी और 3 से 4 ओवर पूरे करती हैं। हेली मैथ्यूज और हेतन नाइट, ये दोनों की दोनों आपके लिए वाइस कैप्टन की बेहतरीन चॉइस है। दोनों ही अपने 3 से 4 ओवर तक कर लेती हैं। दोनों ही ऑफ ब्रेक बॉलर हैं, यानी कि स्पिनर्स हैं, और विकेट हमेशा निकाल ही लेती हैं, ठीक है। और बैटिंग में भी अच्छा कंट्रीब्यूट करती है। तो कैप्टन की चॉइस आप मैथ्यूज को रख लो। बाकी वाइस कैप्टन फिर यहाँ पर हेतन नाइट भी अच्छी ऑप्शन है, मंदाना और लीजिली प्रॉपर बैट्समैन। और यहाँ पर फेरेंजिक के बारे आपको बच्चे को 2 ओवर कर लेती हैं और ओपन भी टीम के लिए कर लेती है, ये भी अच्छी ऑप्शन है, ठीक है। और ऑसबॉर्न की बैटिंग कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ, बिकॉज अगर लीजिली जल्दी आउट होती तो ही यहाँ पर इनकी बैटिंग में कुछ गहराई होगी, यानी बैटिंग में ये आ सकती है कुछ करने, तो तब इनके पॉइंट जनरेट होंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर वीडियो करते खत्म, और वीडियो बहुत लंबा हो गया, बट कोशिश करता हूँ आपको मैक्सिमम 100% डिलीवर कर पाऊँ। तो यार गाइस प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर आपके फ्रेंड्स से आप शेयर कर सको तो और भी बेटर है। ओके गाइस, बाय।